हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों, पबजी का अपडेट आने के बाद उसमें माइक का ग्लिच बहुत ज़्यादा चल रहा है। यानी कि ना तो आपकी आवाज़ आपके टीममेट्स को जा रही है और ना ही आपके टीममेट्स की आवाज़ आपको आ रही है। तो गाइज ऐसे में पबजी खेलना बोरिंग सा लगता है जब आप अपने ही टीममेट से कुछ बात नहीं कर पाते हैं। मतलब बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता यार ऐसे पबजी खेलने में। टीममेट्स के होते हुए भी आप पबजी को खेलते हुए बोर होते होगे। गाइस, ये वॉइस का जो ग्लिच है ये आपको नए अपडेट्स में बहुत ज़्यादा देखने को मिला होगा। पहले भी कभी कभी हो जाता था, लेकिन जब से 1.3 का अपडेट आया है तब से तो बहुत ज़्यादा माइक ग्लिच की प्रॉब्लम हो रही है। तो गाइज ऐसे में आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए बहुत तगड़ी ट्रिक लेकर आया आज की इस वीडियो में। उसके लिए ना तो आपको किसी VPN की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही किसी ऐप की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपकी आईडी पर कोई इफेक्ट आएगा। वो बिल्कुल सेफ ट्रिक है, आप उसे किसी भी फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस पहले मैं आपको अपने फ़ोन में गेम चलाकर दिखा देता हूँ। मेरे फ़ोन में भी माइक ग्लिच की प्रॉब्लम हो रही है इस टाइम। मैं आपको लाइव प्रूफ सारी चीज़ें दिखाऊंगा, उसके लिए आपको बस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है। तो गाइस ये मैंने एक TDM स्टार्ट कर दिया है अपने फ़ोन में। गाइस मैं आपको यहाँ पर अपने गेम के माइक को ओपन करके दिखा देता हूँ। हेलो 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 हेलो। तो गाइस यहाँ पर देखिए मेरे गेम का माइक ऑन है, लेकिन मेरे टीममेट्स को मेरी आवाज़ नहीं जा रही है। अगर मेरे टीममेट्स को मेरी आवाज़ जाती होती तो यहाँ पर लोगो आता बना हुआ मेरे नाम के आगे। और गाइस आपको दिख रहा होगा ना ही मुझे कोई मेरे टीममेट्स की आवाज़ आ रही है। तो गाइस मैं अपने टीममेट से बात नहीं कर पा रहा हूँ, इसलिए मुझे बहुत बुरा लग रहा है गेम खेलते हुए। बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा है गेम में। तो चलिए गाइस अब मैं आपको बताता हूँ वो हिडन ट्रिक जिससे आपकी ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा आप वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर भी कर दिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ से होम में चले जाना है। होम में जाने के बाद आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको उसके सर्च बार में जाना है और सर्च बार में जाने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना DNS। उसके बाद आपके सामने एक प्राइवेट DNS नाम का ऑप्शन आएगा, आपको इसे ओपन कर लेना है। ये सभी फ़ोन्स में होता है। अब दोस्तों ये आपका ऑफ होगा। आपको यहाँ पर क्या करना है, प्राइवेट DNS को चूज़ करना है। अगर यहाँ पर कुछ लिखा हुआ तो आपको उसे कट कर देना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है DNS.google। जिस तरह से मैं टाइप कर रहा हूँ आपको सेम इसी तरह से टाइप करना है। DNS.google टाइप करने के बाद आपको इसे सेव कर देना है और इसे सेव करने के बाद यहाँ से बैक चले जाना है। अब दोस्तों आपको अपने पबजी वगैरह को रिसेंट टैब से कट कर देना है। रिसेंट टैब क्लियर करने के बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन में एक बार फ्लाइट मोड को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको उसे ऑफ कर देना है और फिर से अपने फ़ोन को डाटा से कनेक्ट कर लेना है। आप वाईफाई से भी कनेक्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन को। उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन में अपने गेम को ओपन कर लेना है। अभी मैं आपको लाइव प्रूफ सारी चीज़ें दिखाऊंगा, इसलिए आपको वीडियो को कट करके नहीं जाना है। तो दोस्तों ये मेरा गेम ओपन हो रहा है, ये थोड़ा सा टाइम लेगा ओपन होने में, अभी लोडिंग चल रही है। यू हैव बीन रिटर्न टू द मेन मेन्यू एज यू हैव बीन द डिस्कनेक्टेड फॉर लॉन्ग टाइम। तो इसे मैं ओके कर देता हूँ। ये इसलिए आया क्योंकि मैंने गेम में से एग्जिट नहीं किया था। तो चलिए गाइज अब मैं आपको गेम वापस से चलाकर दिखा देता हूँ। ये मैंने TDM स्टार्ट कर दिया है अपने फ़ोन में। तो गाइस ये आप देख सकते हैं ये मैच शुरू भी नहीं हुआ और मेरे टीममेट्स की आवाज़ आने लगी है। आपको भी आ रही होगी थोड़ी बहुत। यहाँ पर मैं आपको अपने माइक को ओपन करके दिखा देता हूँ, देखते हैं मेरा माइक चल रहा है या नहीं चल रहा है। हेलो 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 हेलो। तो गाइस यहाँ पर आपको दिख रहा होगा मेरे नाम के आगे मेरे माइक का लोगो बना हुआ आ रहा है। जैसे ही मैं कुछ बोल रहा हूँ यहाँ पर आपको माइक का लोगो दिख रहा होगा। तो गाइस यहाँ पर मेरा माइक सक्सेसफुली ऑन हो गया है। अभी मेरे टीममेट्स बोल नहीं रहे तो आपको मेरे टीममेट्स की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही होगी। गाइस मैं आपको थोड़ा सा गेम और खेल कर भी दिखा देता हूँ। पूरे गेम में मेरा माइक ऑन रहेगा। जैसे ही मैं कुछ बोलूँगा आपको मेरे नाम के आगे भी माइक का लोगो बना हुआ दिखेगा, तो आप खुद भी देख सकते हैं। हेलो, अरे भाई बोल जाओ कुछ। तो गाइस यहाँ पर तो कोई टीममेट्स बोल नहीं रहा है, लेकिन इतना है मेरी आवाज़ उन्हें जा भी रही है और उनकी आवाज़ मुझे आ भी रही है, क्योंकि मैच के स्टार्टिंग में ही एक बंदा बोल रहा था कुछ, आपने खुद देखा होगा। तो गाइस इस तरह से आपके माइक ग्लिच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद आपकी आवाज़ आपके टीममेट्स को भी जाएगी और आपको भी आपके टीममेट्स की आवाज़ आएगी, जिससे आपको पबजी खेलने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, आप बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे। और गाइस आपको बता दूँ ये ट्रिक जो मैंने आपको बताई ये ट्रिक बिल्कुल सेफ़ है। इस ट्रिक से आपकी आईडी पर कोई भी इफेक्ट नहीं आने वाला है।
ये मेरी गारंटी है। तो गाइस कैसी लगी आपको मेरी आज की वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना। और चैनल पर नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए इस तरह की रोजाना नई नई वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।